કાર છો આપ જોઈ રહ્યા સીબી ન્યૂઝ રોજગાર સુડતાલીસ જગ્યાઓ પર પ્રારંભ કરવામાં આવ્યો હતો જેમાં પીએમ મોદી દ્વારા એકાવન હજાર યુવાનો ને પત્ર એનાયત કરવામાં આવ્યા હતા પીએમ મોદીએ આ કાર્યક્રમમાં વર્ચ્યુઅલી સંબોધન કર્યું હતું પીએમ મોદીએ સંબોધન કરતા કહ્યું કે યુવા શક્તિ ભારતની સૌથી મોટી મૂડી છે તેમણે કહ્યું કે યુવાનો ભારતની તાકાત છે એકવીસમી સદીમાં નવા નવા સેક્ટર વિકસી રહ્યા છે અને દરેક સેક્ટરમાં યુવા શક્તિની ગુંજ છે પીએમ મોદીએ વધુમાં કહ્યું કે નવજવાનોની રાષ્ટ્ર નિર્માણમાં મહત્વની ભૂમિકા છે ભારત ત્રીજી મોટી અર્થવ્યવસ્થા બનવાની તૈયારીમાં છે ભારતની પાસે ડેમોગ્રાફી અને ડેમોક્રેસી છે નવ યુવાનો પર ભરોસો છે

भारत सरकार में परमानेंट जॉब मिल चुकी है अब ये नौजवान राष्ट्र निर्माण में बड़ी भूमिका निभा रहे हैं आज भी आप में से कई ने भारतीय रेल में अपने दायित्वों की शुरुआत की है कई साथी अब देश की सुरक्षा के भी प्रहरी बनेंगे डाक विभाग में नियुक्त हुए साथी गांव गांव सरकार की सुविधाओं को पहुंचाएंगे कुछ साथी हेल्थ फॉर ऑल मिशन के सिपाही होंगे कई युवा फाइनेंशियल इंक्लूजन के इंजन को और तेज करेंगे और बहुत से साथी भारत के औद्योगिक विकास को नई रफ्तार देंगे आपके विभाग अलग अलग हैं लेकिन धे एक है और वो कौन सा धे हमें बार बार याद रखना है एक ही दे है विभाग कोई भी हो कार्य कोई भी हो पद कोई भी हो इलाका कोई भी हो एक ही धेयर राष्ट्र सेवा सूत्र एक नागरिक प्रथम सिटीजन फर्स्ट आपको देश के लोगों की सेवा का

ऐसे रोजगार मेलों के माध्यम से अब तक लाखों नौजवानों को भारत सरकार में परमानेंट जॉब मिल चुकी है अब ये नौजवान राष्ट्र निर्माण में बड़ी भूमिका निभा रहे हैं आज भी आप में से कई ने भारतीय रेल में अपने दायित्वों की शुरुआत की है कई साथी अब देश की सुरक्षा के भी प्रहरी बनेंगे डाक विभाग में नियुक्त हुए साथी गांव गांव सरकार की सुविधाओं को पहुंचाएंगे कुछ साथी हेल्थ फॉर ऑल मिशन के सिपाही होंगे कई युवा फाइनेंशियल इंक्लूजन के इंजन को और तेज करेंगे और बहुत से साथी भारत के औद्योगिक विकास को नई रफ्तार देंगे आपके विभाग अलग अलग हैं लेकिन धे एक है और वो कौन सा धे हमें बार बार याद रखना है एक ही देह है विभाग कोई भी हो कार्य कोई भी हो पद कोई भी हो इलाका कोई भी हो एक ही धेय राष्ट्र सेवा सूत्र एक नागरिक प्रथम सिटीजन फर्स्ट आपको देश के लोगों की सेवा का बहुत बड़ा मंच मिला